यहाँ मैं सी साइड पर आया हूँ। ये रेस्टोरेंट है यहाँ पर। तो मैंने खाना खाया। खाना खाने के बाद अब ये देखें, कुछ हवा चल रही है, लेकिन हवा बहुत गर्म है। यहाँ पर बच्चे खेल रहे हैं और काफ़ी गर्मी है, लेकिन गर्मी के बावजूद कुछ लोग यहाँ पर स्विमिंग करने के लिए आए हुए हैं। बच्चे एंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ देखें, पानी काफ़ी नीचे गया हुआ है। और तकरीबन अब टाइम हो रहा है 6:40। पानी बिल्कुल नीचे उतरा हुआ है, इसलिए वो